A very good morning to all students. Once again, we are coming to introduce a new topic of class 12th accountancy. As you know very well, in the last few videos, we already discussed a lots of the practical as well as the theoretical topics related to the issue of share, that is in chapter number 7. In this chapter, you can see that firstly we discussed the entries related to the forfeiture of the share, as well as we discussed the entries related to the reissue of share. And you can see that when any shareholder fails to pay the amount of allotment or cause, in this situation company have a right to forfeit such share before the giving the notice period of 14 days to the existing shareholder. After that, the forfeiture of the share, we can see that the condition, we see that the share are issued at par, premium or premium, and when any share issued at premium, so we can see that premium amount is received or not. And number second, after the forfeiture of the share, company is planning, company can plan to reissue the forfeited share. And in this situation, company have a three option. Company may be issued its share, reissued its share at par, premium at, or at discount. At the time of the issue of forfeited share at discount, share forfeiture account should be debited, which earlier credited at the time of the forfeiture of the share. As well as if we are talking about the entries which are passed after the reissue of the forfeited share, that is an amount transferred to the capital reserve. If any shareholder fails to pay the allotment or cause money, in this situation company forfeits such share, and after that company reissued its share, and after that if any balances remain left in the share forfeiture account, it should be debited, it should be transferred to the capital reserve account, it should be credited to the capital reserve account. So when we are planning to the amount transfer to capital reserve, the last segment related to the issue of share, basically you know very well, firstly company have an option ki pehla stage kya hota hai, company share ko kya karti hai, issue karti hai, issue of share. After issue of share, if there is any call scenario, so due to the call scenario, company can forfeit such share, forfeiture of share. And after the forfeiture of the share, company can reissue the forfeited share. But there are two situations related to the reissue of forfeited share. What are they, those two situations? Basically, you know very well, if company forfeit 100 share and reissue the 100 share, it is called reissue of all forfeited share. Now the company forfeit bhi kya 100 share or reissue bhi kar rahi hai 100 share. Lekin kuch situation aise ho sakte hain jahan pe company jitna share forfeit karti hai usse kam share issue karti hai. It means 90, 80, 70, it means which is less than the forfeiture of the share. So in this situation, the amount transferred to capital reserve will be becomes difficult, and it is based on the specific formula. So you know very well, if you are talking about the journal entry which should be passed, and in this situation pehle hum issue of share ke bhi pass karte hain, application allotment first call final call mangte hain, receive karte hain, usme kuch nahi error hota hai, due to the error ke karan company kya karti hai, un shares ko forfeit karti hai, aur forfeit karne ke baad company kya karti hai, उसमें से सारे शेयर या कुछ शेयर को फिर से मार्केट में रीइश्यू करती है. यानी दोनों सिचुएशन हो सकती है, कंपनी सारे शेयर को रीइश्यू करे या उसमें से किसी कुछ शेयर्स को रीइश्यू करे. एंड आफ्टर दैट कंपनी क्या करती है, अमाउंट ट्रांसफर करती है कैपिटल रिजर्व. ये आपने स्टेप समझा है. देयर आर बेसिकली फाइव लेवल, और ये फिफ्थ लेवल इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर ये आंसर सही हो गया आपका, तो एग्जामिनर ये मानता है कि आपका जितना भी आपने वर्किंग्स की है इन ऑल द क्वेश्चन विच आर
Fully correct. So, when we are passing the journal entries, an amount posted to the amount transfer to capital reserve, it is becomes very important to know the company ने कितना share issue किया. So, before passing the journal entry related to the amount transfer to capital reserve, it becomes necessary to know कि कंपनी ने सारा शेयर रीइश्यू किया है कि कुछ शेयर इशू किया है. सो द फर्स्ट सिचुएशन विल बी अ व्हेन कंपनी रीइश्यू ऑल द फॉरफिटेड शेयर, ऑल द फॉरफिटेड शेयर्स. एंड केस नंबर टू, व्हेन कंपनी रीइश्यू part of the forfeited share. Okay? यानी पहला केस है कि जब कंपनी जितना शेयर फॉरफीट कर रही है, कंपनी ने 100 शेयर फॉरफीट किया और कंपनी ने रीइश्यू भी कर दिया कितना 100 शेयर, तो उस केस को बोलेंगे when company reissued all the forfeited share. इस सिचुएशन में अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व कैसे फाइंड आउट होता है, बहुत इजी होता है. ये कैसे फाइंड आउट करते हैं, अमाउंट क्रेडिटेड टू शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट माइनस माइनस अमाउंट यूटिलाइज्ड, अमाउंट यूटिलाइज्ड एट द टाइम ऑफ रीइश्यू. मतलब कि जब आपने शेयर को फॉरफीट किया होगा तो उस टाइम शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट में जितना क्रेडिट किया होगा उस अमाउंट में इसे आप माइनस कर देना जितना आपने रीइश्यू के टाइम अमाउंट यूटिलाइज किया है. मतलब अमाउंट अमाउंट क्या किया है, डेबिट किया है टू शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट. जैसे आपने 100 शेयर फॉरफिट किया और फॉर फ्यूचर के टाइम आपने शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट 500 से क्या किया, क्रेडिट किया, और रीइश्यू के टाइम आपने मान लीजिए शेयर डिस्काउंट पे रीइश्यू किया और उस टाइम आपने शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट को क्रेडिट किया, डेबिट किया 400 रुपीस से. सो बैलेंस अमाउंट कितना बचा 100. सो 100 रुपीस विल बी ट्रांसफर टू द कैपिटल. सो दिस इज द फर्स्ट सिचुएशन, इट इज अ वेरी सिंपल सिचुएशन. इसको हम लोग वन बाई वन कुछ स्मॉल क्वेश्चंस के साथ डिस्कस भी करेंगे. अब हम चलते हैं केस टू. केस टू इज व्हेन कंपनी रीइश्यू पार्ट ऑफ द फॉरफिटेड शेयर, यानी जब कंपनी सारा शेयर रीइश्यू नहीं करती, जितना शेयर उसने फॉरफिट किया उसमें से कुछ शेयर रीइश्यू करती है, तो उस सिचुएशन में अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व कैसे फाइंड आउट करते हैं. इन दिस सिचुएशन अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व इक्वल्स टू टोटल फॉरफिटेड अमाउंट डिवाइडेड बाई टोटल फॉरफिटेड शेयर. मतलब फॉरफिटर के टाइम आपका कितना शेयर फॉरफिटर अकाउंट क्रेडिट हुआ था, डिवाइड आपने कितना शेयर फॉरफिट किया था. जैसे 100 शेयर फॉरफिट किया और 500 रुपए अमाउंट आपको मिला एट द टाइम ऑफ द फॉरफिटर, उसको मल्टीप्लाई करेंगे रीइश्यू ऑफ शेयर. रीइश्यू शेयर मतलब आपने कितना शेयर रीइश्यू किया. 100 में से मान लीजिए आपने 80 शेयर इशू किया, तो 100 शेयर, यहां 100 पे आपको फॉरफिटर अमाउंट कितना मिला था 500 मल्टीप्लाई बाय 80, और उसमें से माइनस करेंगे अमाउंट यूटिलाइज एट द टाइम ऑफ रीइश्यू, यानी रीइश्यू के टाइम आपने कितना पैसा यूटिलाइज कर लिया. सो इस पूरे सिचुएशन में यानी अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व में इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू नो दी How we will calculate the amount transfer to capital reserve. यानी किसी भी बड़े से क्वेश्चन में अगर आपको ये फाइंड आउट करने को कहा जाए कि आप अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व फाइंड आउट करिए, तो उस सिचुएशन में आप क्या करेंगे, पहले देखेंगे कंपनी ने सारा शेयर इशू कर दिया है कि कुछ पार्ट ऑफ द शेयर इशू किया है. अगर सारा शेयर इशू कर दिया है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है,
फॉरफीचर के टाइम जितना शेयर फॉरफीचर अकाउंट क्रेडिट हुआ है उसमें से रीइशू के टाइम जितना पैसा डेबिट हुआ शेयर फॉरफीचर अकाउंट में, जनरली डेबिट कब होगा जब शेयर किस पे इशू होगा, डिस्काउंट पे। तो आप क्या कर लीजिएगा, उतना माइनस कर दीजिए। और अगर कंपनी ने कुछ पार्ट ऑफ द फॉरफिटेड शेयर इशू किया है, सारा शेयर इशू नहीं किया है, उसमें से कुछ शेयर इशू किया है, तो सिचुएशन में आपको ये फॉर्मूला फॉलो करना पड़ेगा। बहुत इजी है, पहले आप टोटल फॉरफिचर अमाउंट निकालिए, मतलब वो पैसा फॉरफिचर के टाइम कितना पैसा डेबिट हुआ था, ये इसके इक्विवेलेंट होता है। फॉरफिचर के टाइम कितना क्रेडिट हुआ था डिवाइड बाय टोटल फॉरफिचर शेयर माइनस रीइशू शेयर, तो कितना शेयर, यानी आप प्रोपोर्शनेट निकालते हैं कि 100 शेयर पे अगर 500 रुपए शेयर फॉरफिचर अकाउंट का वैल्यू है तो 80 पे कितना होगा, और उसमें से आप माइनस कर देते हो जितना आपने रीइशू के टाइम पैसा यूटिलाइज किया। सो दिस इज अ सिंपल एंड इजी वे टू कैलकुलेट द अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व। आइए क्वेश्चन से समझते हैं, लेट्स वी टेक द टू एग्जाम्पल एंड टू क्वेश्चन फ्रॉम योर बुक, एंड विद द हेल्प ऑफ दिस क्वेश्चन लेट्स वी क्रिएट द बेटर अंडरस्टैंडिंग हाउ वी विल फाइंड आउट द अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व। एंड द क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 37। 37 का ए एंड 37 का बी, ये दोनों ही बेस्ट एग्जाम्पल है जिससे आप इजिली फाइंड आउट कर सकते हैं अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व। ओके, सो क्वेश्चन नंबर 37 सेज दैट, द क्वेश्चन नंबर 37 फर्स्ट, ए लिमिटेड फॉरफीटेड 100 शेयर्स ऑफ 10 ईच, fully called up for non-payment of first call of rupees 3 per share and final call of rupees 3 per share. All of these shares were reissued as fully paid up for rupees 10 per share. So in the question number 37.1, you can see that company ne 100 share forfeit kiya, phir sare share ko reissue kar diya. Yani it is the first situation where we find out the amount transferred to capital reserve when company reissued all the shares. यानी कंपनी ने सारे शेयर को क्या कर दिया, रीइशू कर दिया। तो इस सिचुएशन में पहली एंट्री होगी, फर्स्ट में पहली एंट्री होगी फॉरफीचर की, एंड यू नो वेरी वेल जब हम शेयर को फॉरफीट करते हैं तो वी हैव अ टू ऑप्शन, चाहे हम कॉल सेंटर अकाउंट ओपन करें या ना करें। तो चलिए हम कॉल सेंटर अकाउंट ओपन करके दिखाते हैं, नॉट ओपन, ओपन करके नहीं दिखाते। क्या एंट्री होगी, शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट टू शेयर फॉरफीचर अकाउंट टू, यहां पर कॉल्सन एरर अकाउंट अगर ओपन करते हैं तो टू कॉल्सन एरर लिखते, लेकिन यहां पर हमें कॉल्सन एरर अकाउंट ओपन नहीं कर रहे हैं तो हम उस कॉल्स का नाम लिखेंगे जिसका पैसा नहीं मिला है। तो नॉन पेमेंट ऑफ फर्स्ट कॉल, तो टू शेयर फर्स्ट कॉल एंड टू शेयर फाइनल कॉल। शेयर कैपिटल के सामने क्या लिखते हैं, जितना पैसा हमने मांगा, तो कितना शेयर ऐसा मांगा, 100 शेयर पे 10 रुपीज पर डॉलर, 1000 डेबिटेड टू शेयर कैपिटल अकाउंट। शेयर फॉरफीचर के सामने लिखेंगे जितना पैसा मिला, फर्स्ट कॉल के सामने जितना पैसा फर्स्ट कॉल का नहीं मिला, फर्स्ट कॉल का कितना नहीं मिला, 300, और फाइनल कॉल का कितना पैसा नहीं मिला, 300। सो 1000 में 600 नहीं मिला, सो 400 क्या होगा, मिल गया होगा। सो दिस एंट्री इज रिलेटेड टू द फॉरफीचर ऑफ द शेयर, एज वेल एज इन दिस एंट्रीज वी कुड नॉट ओपन द पर्सन एरियर अकाउंट। नंबर सेकंड, अब हम शेयर को रीइशू करेंगे, रीइशू कितने पे करना है, ऑल ऑफ दी शेयर वर रीइशूड एज फुल्ली पेड अप फॉर रुपीस 10, पूरा का पूरा शेयर रीइशू कर दिया, कितने पे, 10, यानी 10 रुपए का शेयर था और 10 रुपए पे रीइशू भी हुआ, यानी 100 शेयर 10 रुपीस पे रीइशू हुआ। इट मींस एट द टाइम ऑफ रीइशू एक भी पैसा यूटिलाइज नहीं हुआ। तो जब हम थर्ड एंट्री पास करेंगे, दैट इज एन अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व, तो मैंने आपको क्या बताया था, फॉरफीचर के टाइम जितना क्रेडिट हुआ 400 और रीइशू के टाइम जितना डेबिट हुआ कुछ वन ही तो जीरो मान लेंगे, और जितना बैलेंस बचेगा उसे हम क्या कर देंगे, कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर देंगे। एंट्री क्या होगी, शेयर फॉरफीचर अकाउंट डेबिट टू कैपिटल रिजर्व, एन अमाउंट विल बी 400 माइनस 0 इक्वल्स टू 400, क्योंकि यहां कंपनी ने सारा शेयर इशू किया है और रीइशू के टाइम एक रुपए भी डिस्काउंट चार्ज नहीं किया है। अब आते हैं सेकंड केस पे,
37 का जो सेकेंड केस है, अकॉर्डिंग टू दिस बी लिमिटेड फॉरफिटेड 400 शेयर ऑफ रुपीज 10 ईच फुल्ली कॉल्ड अप फॉर नॉन पेमेंट ऑफ फाइनल कॉल ऑफ रुपीज 3 पर शेयर। मतलब कंपनी ने 400 शेयर्स फॉरफिट किया जिसपे 10 रुपए मांगा और जिसपे क्या नहीं मिला, फाइनल कॉल नहीं मिला, तो उसकी एंट्री क्या होगी, शेयर कैपिटल डेबिट टू शेयर फॉर फ्यूचर टू शेयर फाइनल कॉल। यहां मैं कॉल से अकाउंट ओपन नहीं कर रहा, तो कितने शेयर कंपनी ने फॉरफिट किए, 400, एक शेयर पे कितना मांगा 10, 4000। कितना नॉन पेमेंट है, नॉन पेमेंट मतलब कितना पैसा नहीं मिला, फाइनल कॉल का 3 रुपीज नहीं मिला, 1200 यानी 4000 में से 1200 नहीं मिला, तो कितना मिल गया होगा 2800। एंड आफ्टर दैट कंपनी ने क्या किया, 300 ऑफ दीस शेयर वे रीशूड एज फुल्ली पेड फॉर 8 पर शेयर, यानी फॉरफिट किया 400 शेयर पर, जब रीशू करने की बारी आई तो कंपनी कितना रीशू करेगी, सिर्फ 300 शेयर इशू करेगी, वो भी कितने में, 8 रुपए में, यानी शेयर किस पर इशू हो रहा है, डिस्काउंट पर इशू हो रहा है, तो उसकी एंट्री क्या होती है, डिस्काउंट पर जब कोई शेयर इशू होता है, बैंक अकाउंट डेबिट शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट डेबिट टू शेयर क्या, कितने शेयर इशू है 300, 10 रुपीज का एक शेयर है, और कितना रुपया मिलेगा 300 into 8 2400, और बाकी पैसा किससे एडजस्ट होगा, शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट से डेबिट होगा या एडजस्ट होगा। ओके, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, वो है आपका अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल। यहां पर आप देख रहे होंगे कि कंपनी ने फॉरफिट किया 400 शेयर जबकि रीशू कितना करिए 300, पॉइंट नंबर वन, और दूसरा रीशू के टाइम कंपनी डिस्काउंट वर्ड यूज करी, मतलब कंपनी ने फॉरफिट इशू किया था पहले उसकी वैल्यू थी 10 लेकिन रीशू कितने में किया था 8 रुपए में। सो यहां पर आपको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, फॉर्मूला क्या होगा, मैंने आपको बताया था अभी जस्ट, अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व, अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व का फॉर्मूला मैंने जस्ट क्या बताया था, टोटल फॉरफिचर अमाउंट डिवाइडेड बाई टोटल फॉरफिचर शेयर इनटू रीशू शेयर माइनस अमाउंट यूटिलाइज एट द टाइम ऑफ रीशू। बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है, तो टोटल फॉरफिचर अमाउंट कितना है 2800 एट द टाइम ऑफ द फॉरफिचर ऑफ द शेयर, और टोटल फॉरफिटेड अमाउंट, टोटल फॉरफिचर शेयर कितना है 400, और रीशू शेयर कितना है 300, यानी हमने एक प्रोपोर्शनेट निकाल लिया कि 2800 जो प्रॉफिट हुआ है फॉरफिचर पे वो कितने शेयर पे हुआ है 400 पे, जबकि रीशू के टाइम हम कितना रीशू कितना किया 300, और उसमें से माइनस कर देंगे रीशू के टाइम हमने कितना फॉरफिचर यूज कर लिया, फॉरफिचर क्रेडिट मतलब प्रॉफिट, डेबिट मतलब लॉस, निकाल लीजिए सिंपल सा, यह आएगा आपका 1500। So 1500 rupees will be transferred to the capital reserve. So the entry will be share for future account debit to capital reserve. And the amount will be 1500. So please note down the solution of question number 37.1. So after completing a lots of the concepts related to the forfeiture of the share, reissue of the share, and amount transferred to capital reserve. So now let's we move to the another type of the question which are related to the forfeiture of the share and the reissue of the share. And such question is a mixture of issue of share, call scenario, and as well as the forfeiture of the share and reissue of the share. So the next type of the question is when company issued its share at premium, and in this situation when any shareholder fails to pay the any amount and company forfeits such share. So the next topic of today's session is forfeiture of share
इशूड एट प्रीमियम, यानी कि यहां अब हम लोग ये सीखेंगे कि अगर कोई मान लीजिए शेयर इशूड है प्रीमियम पे और उस शेयर को कंपनी क्या करना चाहती है, फॉरफीट करना चाहती है। सो इन टुडेस सेशन लेट्स बी डिस्कस अबाउट द वेरी फेमस टॉपिक दैट इज इन फॉरफीचर ऑफ द शेयर इशूड एट प्रीमियम। You know very well when any company issued its share at premium. So in this situation, when we pass the increase related to the forfeiture of the share, we see that premium amount is received or not received. If premium amount is received, so the forfeiture increase is just like a case number one when share are issued at par. And when premium amount is not received, so in this situation, security premium reserve account is debited at the time of the forfeiture of the share. With the amount of the premium not received, मतलब जितना premium हमको नहीं मिलता है उतना premium को हम debit कर देते हैं। So let's we create the better understanding with the help of the question number 41. So according to the question number 41, Accountancy Publication Limited issued 50,000 equity share of rupees 10 each. 50,000 equity share of rupees 10 each plus 10% premium. Application 5. Allotment is 4. जिसमें से 1 रुपए प्रीमियम पे है, सो 10 रुपीज का 10% 1 ही रुपए आएगा, तो वो भी पूरा पूरा प्रीमियम किसमें है, अलॉटमेंट में है। सो 3 रुपीज शेयर का है, 1 रुपीज प्रीमियम का। फर्स्ट कॉल का 2 एंड फाइनल कॉल का अमाउंट इज 2, सो टोटल एक्ट का तो 11 आना चाहिए। 5 फॉर 9, 9, 5, सॉरी एप्लीकेशन पे 3 है, सॉरी फॉर दैट, 3 4 7 टू 9 टू 11, जिसमें रुपए प्रीमियम तो हटा दो, आ जाएगा शेयर की वैल्यू 10 रुपीज। द होल ऑफ द इशू वॉज कॉल्ड अप by the company and all the money was duly received except the allotment and calls money on 500 share. Yani sara paisa mil gaya, arrear kahan kahan hua hai, so iske liye aap working note bana sakte hain, calls and arrear jo hua hai wo aapka teen jagah hua hai, allotment pe hua hai, first call pe hua hai aur final call pe. Jab hum शेयर्स की बात करते हैं तो हाउ मेनी शेयर्स पे एरियर हुआ है, 500 शेयर्स पे, मतलब बंदे ने अलॉटमेंट पे भी पैसा नहीं दिया है, फर्स्ट कॉल पे भी पैसा नहीं दिया है, फाइनल कॉल पे से, तो फर्स्ट कॉल पे उसने अलॉटमेंट पे कितना नहीं दिया होगा, 4 रुपीज 2000, फर्स्ट कॉल पे कितना नहीं दिया होगा, 1000, और फाइनल कॉल पे कितना नहीं दिया होगा, 1000, यानी टोटल उसने 4000 रुपीज नहीं दिया होगा इंक्लूडिंग प्रीमियम। सो ये जो क्वेश्चन 41 है, इट इज अ बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ द फॉरफीचर ऑफ द शेयर, फॉरफीचर ऑफ द शेयर व्हेन दिस शेयर इज इशूड एट प्रीमियम एज वेल एज द प्रीमियम अमाउंट इज नॉट रिसीव्ड, प्रीमियम अमाउंट हमको मिला नहीं। चलिए अब इसके सॉल्यूशन पे चलते हैं। सबसे पहले क्या होगा, कंपनी एप्लीकेशन रिसीव करेगी, ईडी नंबर 1, पहली उनकी होगी बैंक अकाउंट डेबिट टू शेयर एप्लीकेशन, an amount will be of 50,000 share into 3, 1,50,000. Number second, application को हम लोग transfer करेंगे कहाँ, share capital में, so ये हो जाएगा आपका share application to share capital 1,50,000. Third, allotment due होगा, so उसकी entry होगी share allotment to share capital to security premium reserve. और अगर हम अलॉटमेंट की बात देखें तो 50,000 मल्टीप्लाई बाई 4 दैट इज इन 2,00,000 ऑन अलॉटमेंट, जिसमें से प्रीमियम है 50,000 एंड 1,50,000 है शेयर कैपिटल के साथ। इंट्री नंबर 4, अलॉटमेंट पे एरियर है कितना, 2,000, सो इट इज डिपेंड ऑन यू कि आप एरियर अकाउंट ओपन करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं। अगर आप एरियर अकाउंट ओपन नहीं करना चाहते हैं तो मैंने आपको सिखाया था कि इस सिचुएशन में आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, सीधे अमाउंट को डिडक्ट कर देते हैं। तो चलिए हम लोग एरियर अकाउंट ओपन नहीं करते हैं क्योंकि एरियर अकाउंट बहुत बार ओपन किया जा सकता है, तो टू शेयर अलाउड, सीधे सीधे
2 लाख हमने डिमांड किया था, जिसमें से एजर कितना हो गया 2000, सो अलॉटमेंट भी कितना मिला होगा 1,98,000. आफ्टर दैट एंट्री नंबर 5, फर्स्ट वर्क एंट्री, थोड़ी सी एंट्री ज्यादा होगी इसलिए थोड़ा सा स्पेस को ध्यान में रखिएगा, एग्जाम में भी ज्यादा नहीं कीजिए. फाइनल वर्क तक है, उसके बाद फिर फॉरफीचर है, फिर उस क्वेश्चन में 9 rupees पे रीशू भी किया गया, सारा शेयर इशू किया गया है, वो बात अलग है. 50,000 मल्टीप्लाई बाई 2 1 lakh, और यहां पे भी क्या हो गया टेक है, सो स्कीम भी क्या होगी बैंक अकाउंट में टू शेयर फर्स्ट फॉर 1 lakh में कितना ईयर हो गया 1,000 ऑन फर्स्ट फॉर 99,000. फिर आप फाइनल कॉल रिसीव करेंगे, शेयर फाइनल कॉल टू शेयर कैपिटल, कितने शेयर्स हैं, कितना अमाउंट आप होल्ड करेंगे, वही सेम 50,000 मल्टीप्लाई बाई 2 यानी 1 lakh. और जब रिसीव करेंगे तो फाइनल कॉल पे भी एजर कितना है सेम एज इट इज फर्स्ट कॉल, बैंक डेबिट टू शेयर फाइनल कॉल 19,000. अब जब कंपनी ने देखा फाइनल कॉल तक एक शेयर होल्डर ऐसा है जिसके पास 500 शेयर है और वो लगातार एरियर कर रहा है, तो कंपनी ने प्लान किया कि उस शेयर को हम लोग क्या कर देते हैं, चलो फॉरफीट कर लेते हैं. तो जब कंपनी ने प्लान किया कि उस शेयर को हमें फॉरफीट करना है, तो उस सिचुएशन में पहले एंट्री पास करेगी एंट्री. एंट्री पास करते समय मैंने ध्यान रखना है दो बातें, पहला तो एरियर अकाउंट ओपन है कि नहीं है, तो इस क्वेश्चन मैंने एरियर अकाउंट ओपन नहीं किया, पॉइंट नंबर 1. पॉइंट नंबर 2 कि प्रीमियम वॉन्ट रिसीव्ड है कि नहीं, क्योंकि शेयर इशूड है प्रीमियम पे, तो प्रीमियम नहीं मिला है. क्यों नहीं मिला है, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर किसी बंदे ने अलॉटमेंट नहीं दिया, क्योंकि प्रीमियम किसके साथ मांग रहे थे अलॉटमेंट के साथ, तो उसने प्रीमियम भी नहीं दिया होगा. सो जर्नल एंट्री ऑफ द फॉरफीचर ऑफ द शेयर इन दिस सिचुएशन विल बी योर शेयर कैपिटल डेबिट, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व डेबिट, टू शेयर फॉरफीचर, टू शेयर अलॉटमेंट, अलॉटमेंट मतलब अलॉटमेंट तो नहीं मिला, टू शेयर फर्स्ट कॉल, फर्स्ट कॉल पे जो पैसा नहीं मिला, टू शेयर फाइनल कॉल, फाइनल कॉल पे पैसा नहीं मिला. अगर हम एरियर अकाउंट ओपन करते तो अलॉटमेंट, फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल सबको एक साथ डील करते, सो इट बिकम्स वेरी नेसेसरी फॉर अस टू फाइंड आउट द अमाउंट. शेयर कैपिटल के सामने कितना लिखेंगे, जितना शेयर हमने मांगा, तो 50,000 पे 10 rupees, सॉरी 500 शेयर पे उनको फॉरफीट करें क्योंकि एरियर उतने पे हुआ है, सो 500 पे कितना रुपए मांगा 10 rupees, 5,000. प्रीमियम का कितना था 1 rupees, 500. अलॉटमेंट पे एरियर कितना है 2,000. फर्स्ट कॉल पे कितना एरियर 1,000. फाइनल कॉल पे एरियर कितना है 1,000. सो 5,500 टोटल मांगा, जिसमें उसने 2,000 अलॉटमेंट का नहीं दिया, 1,000 फर्स्ट कॉल का नहीं दिया और 1,000 फाइनल कॉल का नहीं दिया. इसका मतलब एज अ होल उसने 4,000 नहीं दिया, तो कितना दिया होगा 1,500 दिया होगा. यानी फॉरफीचर के साथ हमें यह पता चला कि उसने सिर्फ और सिर्फ कितना रुपया अभी तक दिया है, सिर्फ 1,500 दिया. फॉरफीचर के टाइम शेयर फॉरफीचर अकाउंट कितने से करेगा होगा 1,500 से. उसके बाद हम शेयर को रीशू करेंगे, कितने पर रीशू करना है 9 rupees पर रीशू करना है, सो इसकी जरूरत है नहीं हमें. जब हम रीशू करेंगे एंट्री नंबर 10, तो क्या एंट्री होगी, बैंक अकाउंट डेबिट, शेयर फॉरफीचर डेबिट, टू शेयर कैपिटल. पूरा शेयर 500 कितने का था 10 rupees का, 5,000 जब रीशू कर रहे हैं तो कितने पे कर रहे हैं 9 rupees पे रीशू कर रहे हैं, तो कितना पैसा मिल रहा है 4,500 मिलेगा और बैलेंस कितना बचेगा 500, यानी 500 rupees रीशू के टाइम फॉरफीचर से एडजस्ट हुआ. यानी 1,500 क्या था, फॉरफीचर के टाइम प्रॉफिट था और रीशू के टाइम लॉस कितना हुआ 500, क्योंकि यहाँ सारा पैसा यूज हो गया. सो सिचुएशन में क्या करते हैं, जितना अमाउंट क्रेडिट हुआ है और उसमें से माइनस करते हैं जितना अमाउंट डेबिट हुआ है. सो अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व, दैट इज एन एंट्री नंबर 11 विल बी योर शेयर फॉरफीचर अकाउंट डेबिट टू कैपिटल रिजर्व, एंड अमाउंट विल बी योर 1,500 माइनस 500 इक्वल्स टू 1,000. So please note down the solution of the very popular question. Okay.
So in today's video, we discuss a very important topic of this chapter, that is an amount transferred to the capital reserve, as well as the practical portion related to the forfeiture of share which are issued at PB. So, aaj ke liye time. Thank you. Take care. Goodbye.